असलम अल्लाह ताला ने इंसान के खाने पीने के लिए बेशुमार नमतें पैदा की हैं और इनमें से कुछ ऐसी हैं कि जिसमें खुराक और पानी दोनों की कमी पूरी करने की सलाहियत मौजूद होती है इन्हीं में से एक है तरबूज जो ना सिर्फ खाने में लजीज़ है बल्कि इसमें मौजूद अज्जा गजाइत से भरपूर होते हैं तरबूज खाने से ना सिर्फ प्यास खत्म होती है बल्कि भूख से भी निजात मिलती है तरबूज एक ऐसा फल है जिसमें पानी बहुत ज्यादा होता है यही वजह है कि गर्मियों में तरबूज खाने से ना सिर्फ जिसम में पानी की कमी पूरी हो जाती है बल्कि खास तौर पर पेट और जिसम ठंडा रहता है बहुत सी बीमारियों में तरबूज खाना बहुत ही फायदेमंद है तरबूज वजन में कमी के लिए भी बहुत फायदेमंद है लेकिन आपको ये जानकर हैरत होगी कि कुछ बीमारियों में तरबूज बिल्कुल भी नहीं खाना चाहिए क्योंकि कुछ सिचुएशन में अगर आप तरबूज खाते हैं तो इसके आपको फायदे की बजाय नुकसान भी हो सकते हैं तरबूज खाने के क्या फायदे हैं और कौन से लोग इसे खाने से परहेज करें आइए जानते हैं तरबूज के फायदे और नुकसान अगर किसी को पथरी की प्रॉब्लम हो तो तरबूज जरूर खाएं जिन लोगों के गुर्दे में पथरी है या फिर कहीं भी पथरी की प्रॉब्लम है तो वो तरबूज वाफा मुकदार में खाएं क्योंकि तरबूज में पानी ज्यादा होता है और ये गुर्दों की सफाई करने में भी मदद करता है लिहाजा इसका खाना फायदेमंद होगा अगर किसी को पत्थरी की प्रॉब्लम है तरबूज वजन कम करने के लिए भी बहुत फायदेमंद है तरबूज को वजन कम करने वाली खुराक में लाजमी शामिल करना चाहिए तरबूज में बहुत कम कैलोरी होती है मगर ये तोयल वक्त तक पेट को भरकर रखता है 100 ग्राम तरबूज में सिर्फ तीस ग्राम कैलोरी होती है इसमें तकरीबन एक मिली सोडियम कार्बोहाइड्रेट आठ ग्राम, कार्बो ग्राम फाइबर जीरो चार ग्राम शुगर ए ग्राम विटामिन विटामिन ग्यारह फीसदी तेरह फीसद जबकि 0.6 ग्राम पर मुश्तमिल तरबूज मुदाफती बढ़ाता है और आंखों के लिए भी फायदेमंद है विटामिन और A से भरपूर तरबूज मुदाफती निज़ाम को मजबूत बनाता है और आंखों के लिए भी बहुत अच्छा है तरबूज खाने से ना सिर्फ पेट और जिसम को ठंडक पहुंचती है बल्कि इससे दिमाग भी ठंडा रहता है तरबूज खाने का असर सर्द समझा जाता है और तरबूज खाते ही ना सिर्फ ठंडक महसूस होती है बल्कि इससे जहन भी पुरस्कून रहता है इसलिए जब कभी आपके सर में शदीद दर्द हो तो तरबूज को ज़रूर खाएं इससे आपको सर दर्द में भी फौरी आराम मिलता है इसके बीज भी पीस कर अपनी पेशानी पर लगाएँ इससे भी सर दर्द ठीक होता है हाई ब्लड प्रेशर वाले मरीज़ों के लिए भी तरबूज बहुत ही फ़ायदेमंद होता है जिन लोगों को हाई ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम है वो तरबूज ज़रूर खाएं तरबूज में सोडियम की बहुत कम मकदार होती है और सर्द भी है ये तो थे तरबूज के फायदे अब बात कर लेते हैं कि किन लोगों को तरबूज नहीं खाना चाहिए तरबूज को ऐसे लोगों को नहीं खाना चाहिए जिनको दमा या एलर्जी का मसला है क्योंकि इसका असर सर्द है और ये वेन पैप में सोजिश का सबब बन सकता है वैसे ये छींकने की प्रॉब्लम को भी बढ़ा सकता है अगर आप चावल या दही खा रहे हैं तो आपको तरबूज से दूर रहना चाहिए क्योंकि उस वक्त तरबूज खाने से फ़ायदे की बजाय नुकसान होता है अगर आपका पेट खाली है या आप सुबह के वक्त तरबूज खाने के बारे में सोच रहे हैं तो इस आदत को तब्दील करें खाली पेट तरबूज खाने से पेट दर्द की प्रॉब्लम भी हो सकती है तरबूज खाने के फौरन बाद कभी भी पानी ना पिए फौरी तौर पर पानी पीने से उल्टियां भी हो सकती हैं अगर मुंह में मिठास बन जाती है तो आप सिर्फ कुल्ली कर लिया करें रात को तरबूज नहीं खाना चाहिए क्योंकि इससे बलगम बढ़ सकता है और तकलीफ भी बढ़ सकती है तरबूज खाना सेहत के लिए फायदेमंद है लेकिन आपकी परेशानियों के पेश नज़र इसे खाने का फैसला करें क्योंकि बाज हालात में तरबूज फायदेमंद नहीं होता तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज इसे लाइक करें और अपने दिगर अहबाब और दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें शेयर करने के लिए वीडियो के नीचे शेयर का बटन क्लिक करें और इसे फेसबुक व्हाट्सएप और इंस्टाग्राम पर जरूर शेयर करें ऐसी ही और वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें